अपमादो अमत पदम पमादो मच्चुनो पदम अपमता न मियंती ये पमता यथा मता। प्रमाद न करना अमृत का पद है और प्रमाद मृत्यु का। प्रमाद न करने वाले कभी मरते नहीं हैं और प्रमादी तो मरे समान होते हैं। Heedfulness is the path to the deathless. Heedlessness is the path to the death. The heedful die not. The heedless are already dead. एवं विशेषतो ज्ञात्वा अपमादम ही पंडिता अपमादे प्रमोदन्ति अधियानम गोचरे रता। ज्ञानी जन अप्रमाद के बारे में इस प्रकार विशेष रूप से जानकर आर्यों की गोचर भूमि में रमण करते हुए अप्रमाद में प्रमोदित होते हैं। Clearly understanding this excellence of heedfulness, the wise exult therein and enjoy the resort of the noble ones. तेजायिनी सात्विका नित्यम दलह परक्रमा फुसंती धीरा निबानम योगक्षेमम अनुत्तरम। वे सतत ध्यान करने वाले, नित्य दृढ़ पराक्रम करने वाले धीर पुरुष उत्कृष्ट योगक्षेम वाले निर्वाण को प्राप्त कर लेते हैं। The wise ones, ever meditating and steadfastly persevering, experience nibbana, the incomparable freedom from the bondage. उत्थानवतो सतीमतो शुचिकम्मस्स निसम्मकारिणो संयतस्स धम्मजीविनो अपमतस्स यशोभिवर्धति। उद्योगशील, स्मृतिमान, शुचि कर्म करने वाले, सोच समझकर काम करने वाले, संयमी, धर्म का जीवन जीने वाले अप्रमत्त का यश खूब बढ़ता है। Ever grows the glory of the one who is energetic, mindful and pure in conduct, discerning and self-controlled, righteous and heedful. उत्थानेन पमादेन संयमेन दमेन च दीपम कैराथ मेधावी यम ओधो नाभिकीर्ति। मेधावी पुरुष उद्योग, अप्रमाद, संयम तथा इंद्रियों के दमन द्वारा अपने लिए ऐसा द्वीप बना ले जिसे चार प्रकार के क्लेशों की बाढ़ अपलावित न कर सके। By effort and heedfulness, a discipline and self-mastery, let the wise one make for oneself an island which no flood can overwhelm. Pamadmanunjanti baladhummedhino jana अपमादंच मेधावी धनम सेठम व रखति। मूर्ख दुर्बुद्धि जन प्रमाद में लगे रहते हैं, जबकि मेधावी श्रेष्ठ धन के समान अप्रमाद की रक्षा करता है। Fools, not being rational, are indulged in heedlessness, while the wise are those who guard their heedfulness like a priceless treasure. Ma pamad manuyunjet ma kamarati santhavam appamato hi jhayanto pappoti vipulam sukham। प्रमाद मत करो और न ही काम भोगों में लिप्त होवो, क्योंकि अप्रमादी ध्यान करते हुए महान सुख को पा लेता है। Do not give way to heedlessness, do not indulge in sensual pleasures. Only the heedful and meditative attain the great happiness. Pamadam appamadena yada nudati pandito panyapasad maruyah asoko sokinimpajam पब्बत्तठोब भूमट्ठे धीरो बाले अवेक्षति। जब कोई समझदार व्यक्ति प्रमाद को अप्रमाद से परे धकेल देता है, तब वह प्रज्ञा रूपी प्रसाद पर चढ़ा हुआ शोक रहित हो जाता है। शोक रहित धीर व्यक्ति शोकग्रस्त मूर्ख जनों को ऐसे ही करुण भाव से देखता है, जैसे कि पर्वत पर खड़ा हुआ कोई व्यक्ति धरती पर खड़े हुए लोगों को देखे। Just as one upon the summit of a mountain beholds the groundling, even so the wise person casts away the heedlessness by heedfulness and ascends the high tower of wisdom. This sorrowless sage beholds the sorrowing and the foolish multitude. Appamatopamateshu sutesu bahujagaro abalasamvasidhaso hitvayati sumedhaso। प्रमाद करने वालों में अप्रमादी तथा सोए लोगों में अति सचेत उत्तम प्रज्ञा वाला दूसरों को पीछे छोड़कर ऐसे आगे निकल जाता है जैसे शीघ्रगामी अश्व दुर्बल अश्व को। Hateful among the heedless, wide awake among the sleepy, the wise person advances like a swift horse, leaving behind a weak one.
अपमादेन मघवा देवानं सेट्टतं गतो अपमादं पसंसन्ति पमादो गलहितो सदा। अप्रमाद के कारण इंद्र देवताओं में श्रेष्ठता को प्राप्त हुआ। पंडित जन अप्रमाद की प्रशंसा करते हैं और प्रमाद की सदा निंदा होती है। By heedfulness did Indra became the overlord of the gods. Heedfulness is ever praised and heedlessness ever despised. अपमादरतो भिक्खुपमादे भयदस्यैव सयोजनम अणुम थुलम दहम अग्गीव गच्छति। जो साधक अप्रमाद में रत रहता है या प्रमाद में भय देखता है, वह अपने छोटे बड़े सभी बंधनों को आग की भांति जलाते हुए चलता है। The renunciate who delights in the heedfulness and looks with a fear at heedlessness advances like a fire, burning all fetters, small and large. Appamādarato bhikkhu भयदस्य वा अभब्बो परिहनाय निब्बान सेव संतिके। जो साधक अप्रमाद में रत रहता है या प्रमाद में भय देखता है, उसका पतन नहीं हो सकता, वह तो निर्वाण के समीप पहुंचा हुआ होता है। The renunciate who delights in the heedfulness and looks with fear at heedlessness is not defeatable. He is like the one who is just near nirvana.